میوزیم معاشرے کی خدمت اور نشوونما کے لیے بنایا گیا ایک دائم ادارہ ہے جہاں ہر آدمی کی پہنچ ہو اور جو مطالعہ، تعلیم، تفریح، لوگوں اور ان کے رہن سہن کے حوالے سے منقولہ اور غیر منقولہ شواہد فراہم کرنے کے لیے اشیاء حاصل کرتا ہے، محفوظ کرتا ہے، تحقیق کرتا ہے، آگاہی فراہم کرتا ہے اور ان کی نمائش کرتا ہے۔ عجائب گھر کئی قسموں کے ہوتے ہیں جو مخصوص دلچسپی یا مختلف موضوعات پر بنائے جاتے ہیں۔ فنون لطیفہ، آثار قدیمہ، تاریخ، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، بچوں سے متعلق اور نیچرل ہسٹری وغیرہ کے عجائب گھر دنیا بھر میں موجود ہیں۔ کسی ملک میں بنائے گئے میوزیمز کی تعداد اور قسموں سے اس ملک اور قوم کی ترقی کا پتہ چلتا ہے۔ میوزیمز، خاص طور پر سائنس میوزیمز، غیر روایتی سائنسی تعلیم کے حوالے سے بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ پاکستان کا پہلا سائنس میوزیم، نیشنل میوزیم آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، لاہور میں قائم کیا گیا۔ لاہور کا سائنس میوزیم جو ہے، یہ سب سے پہلے جو ہے لوگوں میں سائنس کا شعور اجاگر کرنے کے لیے قائم کیا گیا۔ 1965 میں حکومت پاکستان نے اس کا ریزولوشن نکالا اور یہ اسٹیبلش ہونا شروع ہوا۔ 1976 میں اس میوزیم کو تقریباً 50 ایگزیبٹس کے ساتھ پبلک کے لیے کھول دیا گیا اور پھر آہستہ آہستہ اس میں ترقی ہوتی گئی اور آج تقریباً 450 ایگزیبٹس اس میں شامل ہیں۔ یہ سائنس میوزیم سائنسی ایجادات جمع کرنے کا ادارہ نہیں ہے، بلکہ یہاں ایسے تعلیمی ماڈلز رکھے گئے ہیں جو سائنس اور ٹیکنالوجی کے اصولوں کے مطابق کام کرتے ہیں۔ یہاں رکھے گئے سائنسی ماڈلز 10 سال یا اس سے زائد عمر کے اسکول اور کالج کے طلبہ اور طالبات کی ذہنی صلاحیتوں کو مدنظر رکھ کر نصب کیے گئے ہیں۔ سائنس میوزیم کی پہلی گیلری میں 9 قسم کے سائنسی موضوعات، فلوئڈ میکینکس، نفسیاتی رد عمل، بجلی اور مقناطیسیت، انجن اور مشین، ریاضی، روشنی، انڈسٹریل پروسیس اور آواز یعنی ساؤنڈ سے متعلق سائنسی ماڈلز موجود ہیں۔ دوسری گیلری میں سیٹلائٹ اور راکٹس، پاکستان کا قدرتی ماحول، کمپیوٹر، میٹریالوجی، ٹرانسپورٹ، پاکستان کے قیمتی پتھر اور جواہرات، بایولوجی اور الیکٹرانکس ٹیکنالوجی سے متعلق ماڈلز یہاں آنے والوں کو مفید معلومات فراہم کرتے ہیں۔ جبکہ تیسری گیلری کے 6 سیکشنز میں صحت، مولیکیولر بایولوجی، ماحولیات، توانائی، ٹرانسپورٹ اور ٹیکنالوجی سے متعلق ماڈلز رکھے گئے ہیں۔ پچھلے 4 سال میں جو سائنسی ورثہ اور تکنیکی صلاحیتیں ویسٹرن قوموں نے حاصل کی، وہ انہوں نے اپنے میوزیمز میں سجا دی۔ روایتی سائنس میوزیم اپنے سائنسدانوں کے ورثے کو اپنی اصل شکل میں پیش کرتے ہیں تاکہ ان کی آنے والی نسلیں اس سے تحریک حاصل کریں اور آگے سے آگے بڑھیں۔ پاکستان کا بھی ایک چھوٹا سا سائنسی ورثہ ہے، مثلاً میزائل ٹیکنالوجی میں پاکستان نے کام کیا ہے، اسی طرح دوسری چیزوں میں بھی پاکستانی قوم نے کام کیا ہے جو کہ اس سائنس میوزیم میں رکھے گئے ہیں۔ یہاں خاص طور پر ایسے سائنسی آلات بھی نصب کیے گئے ہیں جن کا تعلق ہماری روزمرہ زندگی سے ہے۔ ان میں برقی موٹریں، جنریٹرز، موٹر کار کا ماڈل اور موٹر کار کے اہم پرزے شامل ہیں تاکہ ان میں سے ہر ایک کی کارکردگی کا قریب سے مطالعہ کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ متحرک صنعتی ماڈل، متحرک انسانی دل اور کان کی اندرونی تفصیل بیان کرنے والے ماڈلز بھی لگائے گئے ہیں۔ توانائی آج کے دور کی سب سے بڑی ضرورت ہے، لہذا توانائی، خصوصاً برقی توانائی کے حصول کے مختلف طریقے ماڈلز کے ذریعے دکھائے گئے ہیں۔ اسی طرح یہاں پرانا مین فریم کمپیوٹر IBM 1130 کمپیوٹر کی پرانی شکل کے طور پر موجود ہے۔ اس کے بعد اور آج کل کے کمپیوٹر بھی لوگوں کی خصوصی دلچسپی کا مرکز ہوتے ہیں۔
म्यूजियम के एक सेक्शन में पाकिस्तान में पाए जाने वाले कीमती पत्थर रखे गए हैं, जिनमें से बास पत्थरों को उनकी कुदरती हालत में रखा गया है और कुछ पत्थरों को तराश खराश के बाद दिखाया गया है, ताकि ये मालूम हो सके कि हमारा मुल्क इस कुदरती खजाने से मालामाल है और ये किन किन मराहिल से गुजर कर खूबसूरती हासिल करते हैं। नेशनल म्यूजियम ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी लाहौर के रॉकेट और सैटेलाइट सेक्शन में सैयारे का मॉडल और बदरवन का मॉडल पाकिस्तान स्पार को कराची ने मुहैया किया था। रॉकेट का यह मॉडल इस बात की गमाजी करता है कि पाकिस्तान भी रॉकेट, मिसाइल और सैटेलाइट टेक्नोलॉजी में बड़ी तेजी से पेशरफ्त कर रहा है। जदीद इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजी से रोशनास कराने के लिए जो मॉडल रखे गए हैं, उनमें रोबोट, सोलर पैनल से चलने वाला रेडियो और पंखा, उर्दू कंप्यूटर, इंटरनेशनल डायलिंग के लिए डिजिटल टेलीफोन एक्सचेंज का वर्किंग मॉडल वगैरह तलबा और तालिबात की तवज्जो अपनी तरफ खींचते हैं। जदीद दौर में तिब्बी साइंस की तरक्की का इन्हिसार जीनियाती मालूमात पर है, लिहाजा जेनेटिक्स और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के इल्म से वाकफियत बेहद जरूरी है। इसी अहमियत के पेश नजर यहाँ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का सेक्शन भी बनाया गया है। साइंस म्यूजियम हर साल एक साइंस जो है मॉडल्स का मुकाबला भी मुनक़द करवा रहा है और ये तकरीबन पिछले 20 सालों से मुतवातर हर साल हो रहा है। इसमें जहाँ पे हम लोगों के मॉडल्स जो हैं एग्जीबिशन में आते हैं वो इनामात लेके जाते हैं, लेकिन कोई ख़ास मॉडल जो वाकई साइंस म्यूजियम में रखने के काबिल होता है वो हम साइंस म्यूजियम के लिए ले लेते हैं। जैसे 1994 में एक फर्स्ट आने वाले बच्चे ने ये मॉडल बनाया जो एक प्रिंटर का मॉडल था, तो ये हमने साइंस म्यूजियम में बाकी बच्चों के लिए रख लिया ताकि वो इससे तहरीक पकड़ें। नेशनल म्यूजियम ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी लाहौर गैर रिवायती तालीम का एक ऐसा इदारा है जहां आकर नौजवान तलबा तालिबात अपनी सलाहियतों को उभारते हैं, अपने हाथों से साइंसी मॉडल्स इस्तेमाल करके मुख्तलिफ साइंसी उसूलों को समझते हैं और यूं खेल खेल में उनकी साइंसी मालूमात में इजाफा होता है। इस तरह न सिर्फ नेशनल म्यूजियम ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी लाहौर एक साइंस सेंटर के तौर पर अपने मकासद पूरे कर रहा है, बल्कि नौजवानों की साइंस में दिलचस्पी का बाइस बन रहा है जो 21वीं सदी में हमारे रोशन मुस्तकबिल की जमानत है। हम यहाँ पर आते हैं तो हमें बहुत सी इन्फॉर्मेशन मिलती है, जो कुछ थ्योरी में होता है उसको समझने के लिए भी यहाँ पर हमें बहुत सी हेल्प मिलती है, और प्रैक्टिकली तौर पर हम यहाँ से बहुत से मॉडल्स देखते हैं जिनसे हमें फ़ायदा भी होता है और जो हमारे काम आते हैं। स्कूल्स बहुत सी जगहों पर जाते हैं लेकिन आदमी नहीं उन जगहों पर जाना चाहिए, स्कूल्स को इस जगहों पर भी लाना चाहिए जहाँ पर मालूम मिल सकें स्टूडेंट्स को, जो साइंस को समझने में आसानी पैदा कर सकें। अपने इलम के लिए बहुत सी चीज़ें सीखने आए हैं जो मैंने अपनी आगे देखनी है, उसके बारे में मैं अपनी मालूम हासिल करने आया हूँ कि आगे जाकर मैं इन चीज़ों का सामना आसानी से कर सकूँ। हमें बहुत सी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं जिनका हमें नॉलेज नहीं होता, अब अगर यहाँ पर आके हमें वो सारी चीज़ें मिलती हैं जिनसे हम बहुत सी मालूमात हासिल करते हैं। मोस्टली यहाँ पर जो मॉडल्स रखे गए हैं वो बच्चों के कोर्स से रिलेटेड होते हैं, जिसकी वजह से उन्हें समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। और ये कि उनको यहाँ लाना ज़्यादा फ़ायदेमंद इसलिए भी है कि बच्चे थोड़े से क्रिएटिव जहन के होते हैं, अगर वो इन चीज़ों को देखते हैं तो फिर कुछ ना कुछ उनमें भी करने की ख्वाहिश होती है और ये उनके लिए बहुत अच्छा होता है। मे बी इन्हीं में से कोई बहुत बड़ा साइंसदान निकला है। इस वक्त म्यूजियम की चौथी गैलरी जो है वो ज़ेर तामीर है और जिसमें 6 सेक्शनों में मॉडल नसब किए जाएंगे और ये जुलाई 2008 में मुकम्मल होगी। उसके बाद म्यूज़ियम के प्लान्स में 2 गैलरियाँ और शामिल हैं जो 3-3 साल में कंप्लीट होंगी और ये इंशाल्लाह 2014-2015 तक जो है ये मास्टर प्लान मुकम्मल कर दिया जाएगा। तरक्की याफ्ता ममालिक में नेशनल हिस्ट्री म्यूजियम एक अहम इदारा समझा जाता है जो तालीम के हुसूल और हयातियाती और अर्जियाती इल्म और माहौल की आगाही के हवाले से नुमाया किरदार अदा करता है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बेशबहा कुदरती दौलत से नवाजा है, यहाँ पे बर्फ़पोश पहाड़ भी हैं, तपते हुए सहरा भी हैं, हरे भरे मैदानी इलाके भी हैं, दरिया भी हैं, झीलें भी हैं, साहिल इलाके भी हैं और दुनिया के 6 बायोजोग्राफिकल रीजन
میں سے 3 ریجن صرف پاکستان میں ملتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر کے سائنسدانوں کے لیے پاکستان میں بڑی دلچسپی ہے، اور ہمارے بائیو ڈائیورسٹی جس میں کہ حیوانات، نباتات، یہ پاکستان میں ان کی بے شمار اقسام پائی جاتی ہیں۔ بدقسمتی سے 1969 تک پاکستان میں کوئی بھی سائنس کا یا نیچرل ہسٹری میوزیم نہیں تھا۔ پاکستان سائنس فاؤنڈیشن نے اس کمی کو محسوس کیا اور پاکستان میوزیم آف نیچرل ہسٹری کا ایک نیوکلیس ایک چھوٹی سی کرائی کی بلڈنگ میں قائم کیا۔ الحمدللہ یہ میوزیم ترقی کرتے ہوئے آج ملک کا ایک اہم ادارہ بن چکا ہے۔ پاکستان میوزیم آف نیچرل ہسٹری کی نئی عمارت شکرپڑیاں اسلام آباد میں واقع ہے۔ پاکستان میوزیم آف نیچرل ہسٹری ایک سائنس میوزیم ہے جس کے بنانے کے 3 مقاصد ہیں۔ سب سے اہم اور بنیادی مقصد یہ ہے کہ قدرتی وسائل کے بارے میں معلومات آسان فہم زبان میں لوگوں تک پہنچانا۔ اس کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ قدرتی وسائل کے اوپر تحقیق کرنا، اور تیسرا اس کا مقصد یہ ہے کہ قدرتی وسائل کے نمونہ جات پورے پاکستان سے اکٹھا کرنا اور اس کی ایک ریفرنس کلیکشن تیار کرنا تاکہ اس کے اوپر ریسرچ کی جا سکے۔ پاکستان میوزیم آف نیچرل ہسٹری کی اس گیلری کا نام پیلیو گیلری ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زمین میں دبی ہوئی جانوروں کی ہڈیاں فوسلز میں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ یہاں اس گیلری میں مختلف جانوروں کے فوسلز، کروڑہ سال پہلے کے ادوار اور ان میں پائے جانے والے جانور اور ان کے ماحول کو ڈسپلے کیا گیا ہے۔ 60 سے 23 کروڑ سال پہلے پائے جانے والے زیادہ تر جانور ریڑھ کی ہڈی کے بغیر ہوتے تھے۔ اس ایگزیبٹ میں اس پیریڈ کے انوائرمنٹ کو دکھایا گیا ہے، اور ان شوکیسز کے اندر اس پیریڈ کے ملنے والے فوسلز رکھے گئے ہیں۔ میزوزک ایرا کی سب سے اہم بات جوراسک پیریڈ ہے۔ جوراسک پیریڈ میں ڈائنوسورز بڑھے، پھولے اور پھر معدوم ہو گئے۔ ڈائنوسورز کے کچھ فوسلز حال ہی میں بلوچستان سے ملے ہیں۔ یہاں پر 6.5 کروڑ سال سے آج تک کے جانوروں کو دکھایا گیا ہے۔ ان کے جو فوسلز پاکستان میں ملے ہیں ان کو یہاں ڈسپلے کیا گیا ہے۔ اس پیریڈ میں زیادہ تر جانوروں میں ریڑھ کی ہڈی پائی جاتی ہے۔ یہاں یہ دنیا کا سب سے بڑا میمل بھی دکھایا گیا ہے جس کا قد 18 فٹ سے زیادہ تھا۔ اس کے فوسل سب سے پہلے بلوچستان سے ملے تھے، اس لیے اس جانور کو بلوچی تھیریم کا نام دیا گیا ہے۔ یہاں ذہانت کے ارتقاء کو دکھایا گیا ہے۔ بنمانس تمام جانوروں سے زیادہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پہلے زمانے کے بنمانس کے دماغ کا سائز چھوٹا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جہاں اس کی ذہانت میں اضافہ ہوا، اس کے دماغ کا سائز بھی بڑھتا گیا۔ اسی گیلری میں رکھے گئے ہاتھی اور زراف کی یہ ڈھانچے جو 1983 میں لاہور کے چڑیا گھر نے بطور عطیہ دیے تھے، تمام عمر کے افراد کی خصوصی دلچسپی کا باعث ہوتے ہیں۔ ایکو گیلری میں، جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، پاکستان کے ایکو سسٹم کے بارے میں ڈسپلیز رکھے گئے ہیں جن سے جانداروں کے فوڈ سائیکل اور لائف سائیکل، نباتات اور زمین کی ساخت وغیرہ سے متعلق آگاہی حاصل ہوتی ہے۔ ایکو گیلری کے اس سیکشن میں دیمک، شہد کی مکھی کا لائف سائیکل اور لائف سٹائل، تتلی کے بارے میں معلومات اور اسی طرح پرندوں کے بارے میں معلومات دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں ڈائنوسورز اور مچھلیوں اور ان کی اسپیشیز کے بارے میں معلومات ہیں۔ یہاں پر آتشی چٹانیں جن سے زیادہ تر دھاتیں ملتی ہیں، تہدار چٹانیں جن سے تیل اور کوئلہ، اور متغیر چٹانیں جن سے ماربلز اور گریفائٹ جیسی معدنیات ملتی ہیں، ان کے بننے کا طریقہ اور دیگر معلومات دی گئی ہیں۔ پودوں کی اقتصادی اہمیت اور استعمال کو ان شوکیسز میں دکھایا گیا ہے۔ جیمز گیلری پاکستان میں پائے جانے والے قیمتی پتھر اور جواہرات کے بارے میں معلومات فراہم کرتی ہے۔ جواہرات یا جیم سٹونز قدرتی طور پر پتھروں کے اندر پائے جانے والی معدنیات ہوتی ہیں، اور ان کا کلر بہت خوبصورت ہوتا ہے۔ عام طور پہ یہ ٹرانسپیرنٹ ہوتی ہیں اور اس کی ہارڈنیس بہت زیادہ ہوتی ہے۔
पाकिस्तान में एमरल्ड और रूबी और इसके अलावा कम कीमती पत्थर बहुत बड़ी तादाद में पाए जाते हैं, जिनसे पाकिस्तान जो है वो काफ़ी ज़रम वादा हासिल करता है। इन शो केसेस के अंदर हमने इन जेम्स को अपनी असली हालत में रॉक्स के अंदर लगे हुए वो भी रखा हुआ है, उसके बाद इनको क्रिस्टल्स को निकाल के रखा हुआ है और इनको कटिंग और पॉलिशिंग के बाद जब जवाहरात में इस्तेमाल करने के लिए उसको काटा और पॉलिश किया जाता है उसको भी हमने डिस्प्ले किया हुआ है। पाकिस्तान म्यूजियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री की 33 गैलरी के इस सेक्शन में मुख्तलिफ मादनियात को उनकी कंपोजिशन के एतबार से डिस्प्ले किया गया है। इसके अलावा यहाँ आतिशी चट्टान, तहदार चट्टान और मुतगैयर चट्टान के नमूना जात भी हैं। इस गैलरी में खला से जमीन पर गिरने वाला चट्टान का ये टुकड़ा शहाब साकिब लोगों की खसूसी दिलचस्पी का बाइस है, जिसे टेक्टाइट कहते हैं। जी, डायमेंशन स्टोन्स वो रॉक्स होती हैं जो हमारी कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होती हैं। पाकिस्तान में अल्लाह ताला ने बहुत ही वैरायटीज की कंस्ट्रक्शन जो मटेरियल्स हैं उनसे अल्लाह ताला ने नवाजा है और यहाँ पे हमने उनको डिस्प्ले किया हुआ है। इसमें ग्रेनाइट्स, मार्बल्स और इसके अलावा कुछ और स्टोन सैंडस्टोन वगैरह होते हैं, वो हमने इस यहाँ पे डिस्प्ले किए हुए हैं। समंदर की गहराई के हवाले से उसके चारों हिस्सों साहिल समंदर, पतला समंदर, बर्याजमी ढलवान और गहरा समंदर को यहाँ इस डायरोमा में दिखाया गया है। इस गैलरी में नीली वेल मछली का ये ढांचा भी मौजूद है जो 1983 में ओरमारा बलूचिस्तान से हासिल किया गया। दुनिया भर में तकरीबन 78 किस्म की वेल मछलियाँ पाई जाती हैं। ये किस्म दुनिया के तकरीबन तमाम समंदरों में मिलती है। ये पाकिस्तान की सॉल्ट रेंज का डायग्रामा है। सॉल्ट रेंज तकरीबन 350 किलोमीटर लंबी रेंज है जिसके बेस पे सॉल्ट पाया जाता है। इसकी खूबी ये है कि चंद किलोमीटर के फासले पे चलने के बाद आप इसमें बहुत पुरानी रॉक्स और जो बहुत यंगर रॉक्स हैं उनको देख सकते हैं। यहाँ पे हमने खेड़ा सेक्शन, नमल गॉज का सेक्शन और इस्लामाबाद के इर्द गिर्द की जो रॉक्स हैं मर्ज करके एक डायरामा तैयार किया हुआ है और इसमें जो मादनियात पाई जाती हैं उनको भी हमने दिखाया हुआ है। पाकिस्तान म्यूजियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री की बायो गैलरी में पाकिस्तान में बायोडायवर्सिटी के इस डायरोमा के जरिए खूबसूरत अक्कासी और मालूमात दी गई हैं। इस म्यूजियम में 40 से ज्यादा साइंसदान, आर्टिस्ट, डिजाइनर्स काम करते हैं। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में हमारे साइंसदान जाते हैं, वहाँ से चीदा चीदा नमूने हैवानात के, नबातात के और अर्जियात के, मादनियात के जमा करते हैं। इन नमूनों को म्यूज़ियम में जमा किया जाता है और उन पे तहकीक भी की जाती है। हमने इस नेचुरल हिस्ट्री म्यूज़ियम में मुख्तलिफ पौधाजात, जानवरों और रॉक्स और मिनरल्स को इकट्ठा करके उसकी रेफरेंस कलेक्शन बनाई हुई है ताकि इसको रिसर्च के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। इस वक्त आप परिंदों को जो हमने स्टफ़ किए हुए हैं वो देख रहे हैं, इसी तरह पूरे पाकिस्तान की तितलियाँ हमने वो स्टोर की हुई हैं रेफरेंस कलेक्शन के हमारे कमरे में। पूरे पाकिस्तान की फिश को देखेंगे, इस तरह हमने उसके जो डिफरेंट सांप हैं उनको देखा हुआ है और ये मटेरियल जो है मुख्तलिफ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स भी और बाहर से रिसर्चर जो आते हैं वो रिसर्च के तौर पर इसको इस्तेमाल करते हैं। यहाँ हमें पाकिस्तान सारे पाकिस्तान से लाए गए स्पेसिमेंस मिल जाते हैं और यहाँ पे कलेक्शन मुहैया होती है और यहाँ के साइंटिस्ट हमारी रिसर्च में मदद करते रहते हैं। फैसलाबाद में कायम साइंस सेंटर साइंस और टेक्नोलॉजी से मुतालिका मालूमात आम लोगों तक पहुँचाने में अहम किरदार अदा कर रहा है, जिसे पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन ने 1995 में कायम किया। बेसिकली ये पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन का ज़ेली इदारा है और ये खसूसन पॉपुलराइजेशन ऑफ साइंस के लिए बनाया गया है, क्योंकि ये छोटे इलाके जो हैं हमारे फैसलाबाद के साथ साथ ऐसा सच इसमें कोई एंटरटेनमेंट आवाम के लिए नहीं थी और खसूसन जो यहाँ के रिमोट एरियाज हैं स्कूलों में भी लैब की कमी है, वहाँ साइंटिफिक इक्विपमेंट भी अवेलेबल नहीं होते, तो इसी इनको चीज़ों को बूस्टअप करने के लिए और पब्लिक की अवेयरनेस के लिए हमने ये साइंस सेंटर बनाया है। फैसलाबाद के साइंस सेंटर में दो नुमाइशी गैलरीज हैं, एक नेचुरल गैलरी जहां पाकिस्तान की नेचुरल हिस्ट्री
और इकोसिस्टम के हवाले से डायरोमा और मॉडल्स रखे गए हैं, जिनसे यहाँ आने वालों को पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों की जमीनी साख और यहाँ पाए जाने वाले हैवानात, नबातात और मादनी वसाइल के बारे में मालूमात मिलती है। पाकिस्तान में पैदा होने वाली ज़रई अजनास के बारे में मालूमात को इस डायरोमा के जरिए दिखाया गया है। इसके अलावा पाकिस्तान में पाई जाने वाली मादनियात, कीमती पत्थर और जवाहरात और केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जूलॉजिकल और बॉटनिकल साइंस से मुतालिक एग्जिबिट से भी आम लोगों, खुसूसन तलबा को मुफीद मालूमात मिलती है। फिजिक्स और केमिस्ट्री से मुतालिक साइंटिफिक मॉडल्स फिजिकल गैलरी में रखे गए हैं। महदूद तादाद में मौजूदगी के बावजूद यहाँ आने वालों को बुनियादी नौयत के इन साइंटिफिक मॉडल से मुफीद मालूमात मिलती है, खुसूसन तलबा के लिए ये इंतहाई मददगार हैं। फैसलाबाद के साइंस सेंटर में गौरी 2 मिसाइल का मॉडल और शमसी तवानाई से चलने वाला फवारा भी नुमाइश के लिए मौजूद है। साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की की अहमियत के पेश नज़र पाकिस्तान में साइंस और टेक्नोलॉजी के हर शोबे से मुतालिक तालीमी और तहकीकी इदारे काम कर रहे हैं। पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन भी वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी का एक इदारा है, जिसका मकसद साइंस को आम करना है। दुनिया भर के ये म्यूजियम्स अच्छे म्यूजियम्स हैं, उनमें हर एज के ग्रुप के लिए उन्होंने इंटरएक्टिव, जहाँ बच्चे आके खुद साइंसी जो आलात है उसे खेलते हैं, और जो उन्होंने थोड़े बहुत असूल उस लेवल के स्कूल में पढ़े होते हैं उनकी फिर प्रैक्टिकल प्रैक्टिस जो है वो वहाँ पे करते हैं और वो समझते हैं। बदकिस्मती से पाकिस्तान में नेशनल लेवल का या बहुत जो अहम इंटरनेशनल लेवल का म्यूज़ियम है, साइंस म्यूज़ियम, वो है ही नहीं। लाहौर में एक छोटा सा म्यूज़ियम है जो कि छोटे लेवल पर साइंस म्यूज़ियम के तौर पर काम कर रहा है, लेकिन इंटरनेशनल लेवल का म्यूज़ियम पाकिस्तान में है नहीं। और इसको आगे ले जाने के लिए पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन ने एक प्रोग्राम बनाया है जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसको सपोर्ट कर रही है, और नेशनल साइंस म्यूज़ियम इंटरनेशनल लेवल के स्टैंडर्ड का हमने सेटअप करने के लिए पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन ने एक प्रपोज़ल बनाई है जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को दी जाएगी, और आइंदा चंद सालों में इंशाल्लाह ये एक इम्पोर्टेंट काम जो है वो साइंस फाउंडेशन अदा करेगी। पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन का जो एक अहम मकसद है वो ये है कि साइंस को फ़रोग देना, और पाकिस्तान की साइंस के लिए ज़रूरी है कि बच्चों में साइंस का फ़रोग हासिल हो। बच्चे जो हैं ये कल के मेहमान होते हैं, आज अगर हम उनको साइंस का शऊर या शौक पैदा कर देंगे कल वो अच्छे साइंसदान बनेंगे और दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे और पाकिस्तान की तरक्की में एक अहम किरदार अदा करेंगे।